तो गाइज़ आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल में। और आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके पास Realme का फ़ोन है, Realme 30 Pro या तो फिर 30A, इनमें से अगर आपके पास कोई सा भी कंपनी का फ़ोन है, मतलब कि कोई सा भी मॉडल का फ़ोन है और आपके फ़ोन में स्पीकर का प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपके फ़ोन में गाइस बिल्कुल भी स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है। आप यहाँ पे किसी भी वीडियो को देखते हैं तो आपके फ़ोन में स्पीकर जो है वो काम नहीं करता है और स्पीकर से आवाज़ नहीं आती है, या तो फिर आप किसी से कॉल करते हैं तो आपके फ़ोन में स्पीकर की आवाज़ नहीं आती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए, और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको सिंपली से कुछ तरीके बताऊँगा जिसको आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है, फिर आपकी प्रॉब्लम जो है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आपके फ़ोन के स्पीकर में प्रॉब्लम आती है तो आपको सबसे पहले तो गाइस आपको अपने फ़ोन को बंद कर देना है। हो सकता है ऐसा करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, बट अगर आप जो है अपने फ़ोन को बंद करते हैं फिर भी आपके फ़ोन में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करना है। हो सकता है रिस्टार्ट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो ज़्यादातर फ़ोन्स में गाइस ऐसा ही करने से यहाँ पे स्पीकर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, फ़ोन को रीसेट करने से और पावर ऑफ करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो इसी तरीके से गाइस आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।